दोस्तों ये वीडियो सिर्फ उन्हीं लोगों को समझ में आएगा जो कि मेरा पहला इंजन ऑयल वाला वीडियो देख चुके हैं, जिसे कि मैंने अब पार्ट 1 बना दिया है। दोस्तों सब्सक्राइब करें चैनल उत्कर्ष त्रिवेदी को और दबा दे बेल का आइकन ऑटोमोबाइल्स टेक रिव्यूज मोटो व्लॉग से रिलेटेड मेरे वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उत्कर्ष त्रिवेदी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का एक और नए फ्रेश वीडियो में। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों दबाना है सब्सक्राइब का बटन और बन जाना है इस चैनल का हिस्सा। तो दोस्तों ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, आप लोग सोच रहे होंगे एक वीडियो तो मैं पहले ही बना चुका हूँ, ये दूसरा वीडियो क्यों भाई? ठीक है बता रहा हूँ 1 मिनट। तो ये वीडियो इसीलिए है दोस्तों क्योंकि जो मैंने पिछले वीडियो बताया था, अब देखिए एक चीज़ को आप कितने नज़रिए से देख सकते हैं, आप ही एक बार दिमाग में सोच के देखिए। बहुत सारे नज़रिए से देख सकते हैं जी, बिल्कुल सही बात है। तो उस वीडियो को भी बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे नज़रिए से देखा, तो सारे नज़रिए से देख के हम एक ही वीडियो में सब कुछ नहीं ना दे सकते। अब मुझे आइडिया मिला कि हाँ मैं ये भी दे सकता हूँ आप लोगों को, तो मैं आ गया आप लोगों के पास। तो दोस्तों बात कुछ ऐसा है कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था इंजन ऑयल के बारे में, कौन से मौसम में कैसा हो इंजन ऑयल आपके स्कूटर बाइक में लगेगा, कितने सीसी कितने इंजन ऑयल क्या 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 15W 30 40 50 समझ में नहीं आता है, कुछ सारा कुछ कन्फ्यूज़न है। बहुत लोगों को तो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया और बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न अभी तक रह गया है। ये वीडियो सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए मैं पहले ही बता चुका है जो वीडियो ऊपर आई बटन में जाके देख सकते हैं। पहले वो वीडियो देखिए, उसे समझिएगा, फिर ये वीडियो पे आइएगा, क्योंकि ये एक अपग्रेड है। जैसे सॉफ्टवेयर अपडेट होती है ना, नए चीज़ ऐड करके, ठीक है ये भी अपडेट है, समझ जाओ। तो बात करते उस वीडियो में क्या चीज़ समझ में नहीं आया मेरे प्यारे दोस्तों को। तो वीडियो में यही चीज़ समझ में नहीं आया दोस्तों को कि बाकी सब तो समझ जा रहे हैं, हाँ ठंडी में ये ऑयल डालना है, गर्मी में ये ऑयल डालना है। अब वो लोग कमेंट करते हैं कि उनके पास ये गाड़ी है, इसमें कौन सा ऑयल डालूँ। तो देखिए बॉस, मैं एक बहुत ही सिंपल तरीका आप लोगों को बताने वाला हूँ जिसमें आप लोगों को कोई टेंशन नहीं होगा। और सबसे पहले तो जो हीरो और होंडा ये दोनों के गाड़ी रखे, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा दूँ, हीरो के जो गाड़ी रखे ये ऑयल आता है ना हीरो का, कभी मत डालना भैया, कभी नहीं, भूल के भी मत डालना, गाड़ी ख़राब हो जाएगी। ये होंडा के काफ़ी सारे मेरे भाई हो गए सब्सक्राइबर, भाई ये ऑयल आती है ना होंडा की, स्कूटी की चाहे बाइक की, ये स्कूटर की है, ठीक है, स्कूटर की चाहे बाइक की यही सब ऑयल आती है। कान पकड़ रहा हूँ यार, कभी मत डालना ऑयल, क्योंकि हम लोग यंग जनरेशन के राइडर हैं, हम लोग थोड़ा सा तो एग्रेसिवली चलाते ही हैं गाड़ी, बिल्कुल सही मैं बोल रहा हूँ। और आप लोग भी ये चीज़ को विश्वास कीजिए, कहीं भी गर्म हो गया दिमाग, थोड़ा सा एग्रेसिव हम लोग चलाते ही, और काफ़ी लोग हैं जो ज़्यादा एग्रेसिव भी चलाते हैं। लेकिन ये जो ऑयल है ना यार, एकदम सच बता रहा हूँ आप लोग को, कबाड़ ऑयल है, कबाड़, कुछ काम नहीं करता। मतलब एक खाली लुब्रिकेशन ज़बरदस्ती का इंजन में हो रहा है और उससे ज़्यादा कोई भी काम नहीं करता। तो यार अगर आप ऐसी ऑयल मत ही डलवाना तो अच्छा है, ठीक है। चाचा चलाते हैं, पापा चलाते हैं गाड़ी को, ठीक है ये ऑयल चला दो, दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन ये नहीं कि इंजन ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, जैसे कि दूसरे ऑयल जो इंजन को अच्छा भी करते हैं, ये कुछ नहीं करेगा, बस वही चलाएगा किसी तरह। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं, हाँ जो मैं सिंपल ट्रिक बताने वाला था आप लोगों को। अब सपोज़ आप कौन ऑयल डालिएगा, कौन सा ऑयल डालिएगा अपने गाड़ी में, बाइक में, स्कूटर में। सबसे पहले तो मैं बात करता हूँ स्कूटर की। तो स्कूटर का ऑयल कहाँ गया, स्कूटर का ये, बिकॉज आई लव मोतुल। तो स्कूटर का ऑयल ये है क्या। सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि स्कूटर के ऑयल में बाइक की ऑयल डालने की कोशिश आप लोग बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि बाइक की ऑयल जो आती है वो क्लच, गियर और इंजन, इन तीनों चीज़ को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती है। तो जाहिर सा बात है एक्स्ट्रा एडिटिव डाले हुए रहते हैं, बाइक की ऑयल थोड़ा सा मोटी रहती है एज़ कंपैरिजन, तो स्कूटर की ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा हीट मांगेगी बाइक की ऑयल वर्क करने में एज़ कम्पेयर टू स्कूटर ऑयल। ऑयल तो आप लोग डाल देते हो बाइक का और फिर कोसते हो कंपनी को कि स्कूटर माइलेज नहीं दे रहा है, क्या स्कूटर है 60 लिखता है, 62 लिखता है, दे रहा है 30 का माइलेज, 35 का, 40 का। तो ये सब चीज़ों को ध्यान दो। स्कूटर की जो ऑयल आती है एकदम उसे बोले तो हम रॉ ऑयल आती है, एक इंजन के लिए बनाई होती है, जो कि सिर्फ इंजन में ही डाली जाएगी। स्कूटर का गियर ऑयल अलग आता है, ठीक है। तो स्कूटर में आप कोशिश करो कि स्कूटर ऑयल ही डालो। और अगर आप 150 सीसी के स्कूटर यूज़ कर रहे हो, 125 सीसी के स्कूटर यूज़ कर रहे हो,
और ज़्यादा ही एग्रेसिव राइड करते हो, डाल दो भैया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एग्रेसिव राइड अगर करते हो स्कूटर में तो आप बाइक की ऑयल डाल सकते हो, वो मैं बाइक वाले सेक्शन में बताऊंगा कौन सा ग्रेड कितना, एक सिंपल ट्रिक, वो आप बाइक की ऑयल यूज़ कर सकते हो। स्कूटर लवर मैं आप लोगों को बोल दूँ, ये कबाड़ ऑयल मत डालना कंपनी का, ये डालना। एक बात गुरु, ये मत समझिएगा प्रचार कर रहा हूँ कंपनी का या फिर स्पॉन्सर मिला है, बिल्कुल भी नहीं। ये ऑयल मुझे काफ़ी पसंद है, बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है ये ऑयल, खासकर स्कूटर के लिए, ठीक है। 10W30 है, मोटूल एली स्कूटर को बोलते हैं, स्कूटर वाले ऑयल को एली बोलते हैं। चलिए अब बात करते हैं बाइक की। अब बाइक में काफ़ी सारा हो जाता है, बाइक्स में तो अब ग्रेड आने शुरू हो गए। अब क्या होता है, आप सपोज एक चीज़ दिमाग में डाल लो कि आपको गर्मी में अलग ऑयल डलवाना है, ठंडा में अलग ऑयल डलवाना है, कि एक ही ऑयल आपको पूरे साल चलाना है, ठीक है। एक चीज़ दिमाग में डाल लो, एक ही ऑयल चलाओगे पूरे साल तो थोड़ा महंगा पड़ेगा, थोड़ा एफिशिएंट वे में करोगे तो गर्मी के लिए अलग ऑयल, ठंडे के लिए अलग ऑयल। अब शुरुआत करते हैं बाइक से। अब आप सपोज एक पेपर में अब आप लिख लो, कुछ ऐसा लिखो कि आपके एरिया का, जहाँ पे आप रहते हो, उसका मिनिमम टेम्परेचर कहाँ तक जाता है, कितने डिग्री सपोज जाता होगा ना जी, 2 डिग्री, 3 डिग्री, 4 डिग्री, 5 डिग्री। उसे आप 5, 10, 15, 20, 25, 30, 40, 45 ऐसे फॉर्म में रख लो, 5 के टेबल्स में लिख लो मिनिमम टेम्परेचर कितने में जाता है और मैक्सिमम टेम्परेचर कितने में जाता है। यही तो ट्रिक है भैया, हो गई ऑयल, और क्या। नहीं समझ में आया? चलिए आपने लिख लिया मिनिमम टेम्परेचर 5 डिग्री जाता है, सपोज मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, मैक्सिमम टेम्परेचर 45 डिग्री जाता है, तो आपका ऑयल का रेटिंग क्या हुआ, समझ में आया। इधर 5 मिनिमम है तो आप इधर स्विच कर लो 5W, ठीक है। 5W इधर है मैक्सिमम आपका 45, तो 45 तो आता नहीं है, 50 आता है, ख़त्म कहानी, 5W 50। ये जो मैंने बताया, इस ऑयल को आप हमेशा चला सकते हो। अब आप अपने ही एरिया में रहते हो तो लगातार आप इसी ऑयल को डलवाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही मक्खन चलेगी गाड़ी, सारा कुछ बढ़िया होगा, ठीक है। और इसे आप चलाते रहो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो ठंडा के भी टेम्परेचर को कवर कर ले रही है और गर्मी के भी टेम्परेचर को कवर कर ले रही है। अब अगर आपको थोड़ा एफिशिएंट वे में सोचना है कि मैं गर्मी के लिए अलग डलवाऊँ और ठंडा के लिए अलग डलवाऊँ, तो आप देख लो भाई, ठंडा के मौसम में मिनिमम टेम्परेचर कितना जा रहा है, फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ 5 डिग्री, उसका भी चार्ट बना लो। मैक्सिमम कितना जा रहा है, अरे कितना जाएगा यार, 20 या 25 डिग्री, ठीक है। 5W20 डाल लो ठंडा में अपने बाइक में, 5W20 डाल लो। ये स्पोर्ट्स बाइक के लिए नहीं बता रहा हूँ, स्पोर्ट्स बाइक का आगे आएगी मामला, 200 सीसी से नीचे तक की बाइक में बता रहा हूँ, 200 सीसी से नीचे, ये चीज़ दिमाग में डाल लो, 200 सीसी से नीचे या फिर 200 सीसी में भी डाल सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं। तो ठंडे में आपने डाल दिया 5W20। अब गर्मी का एक लिस्ट बनाओ, मिनिमम टेम्परेचर कितना रहेगा गर्मी में, मेरे हिसाब से तो 30 रहेगा मिनिमम, मैक्सिमम कितना जाएगा 50, चलो ठीक है 50 चल जाएगा। तो आप क्या कर लो, इसमें डलवा लो आप 20W 50, आती है ना, बिल्कुल आती है, बहुत सारे कंपनी बनाती है, यहाँ तक तो मैंने देखा है 60 तक भी जाती है। 20W 50 डलवा लो, हो गई ठंडा की। ऑयल का ऑयल, सस्ता का सस्ता, एफिशिएंट का एफिशिएंट, आपका गाड़ी का गाड़ी भी, इंजन भी काफ़ी अच्छा रहा, कोई दिक्कत नहीं है। अब जल्दी से आ जाते हैं, क्योंकि वीडियो लगता है लंबा बन रहा है, तो आ जाते हैं स्पोर्ट्स सेगमेंट में। क्योंकि मैं बोल दूँ 200 सीसी से ऊपर के जो गाड़ी है उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, मैंने तो जैसे बोल दिया इस सब में डलवा लो अब 200 सीसी के ऊपर। क्योंकि दोस्तों मैं बता रहा हूँ 200 सीसी से आपने एक चीज़ नोटिस किया है, रॉयल इनफील्ड 15W 50 क्यों देती है, एक ही ऑयल वो लोग चलाते हैं, चेंज ही नहीं करते, गर्मी ठंडा का टेंशन ही नहीं है गाड़ी में, एक ही ऑयल में चल रहे हैं ना रॉयल इनफील्ड, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। अब आते हैं हम लोग स्पोर्ट्स बाइक में। तो स्पोर्ट्स बाइक में दोस्तों आप 200 सीसी से ऊपर में ये सब क्यों नहीं करें, मैं बोलना चाहता हूँ आप नहीं करें, ठंडा गर्मी नहीं करें, एक ही ऑयल डलवाएं। क्योंकि स्पोर्ट्स बाइक की जो टेम्परेचर है, अगर आप उसे एग्रेसिवली राइड करते हैं या फिर कैसे भी चलाते हैं, तो स्पोर्ट्स बाइक का जो इंजन होता है हैवी होता है, तो उसका भी एक टेम्परेचर होगा, तो उसका इंजन टेम्परेचर, बाहर का टेम्परेचर, इंजन का टेम्परेचर और बाहर का टेम्परेचर से उसका टेम्परेचर और बढ़ जाएगा, ठीक है। तो स्पोर्ट्स बाइक में जो एक ऑयल रिकमेंडेड रहती है दोस्तों वही डलवाएं। मैंने अधिकतर स्पोर्ट्स बाइक में देखा है 20W 50।
क्योंकि 20 डिग्री से वो कभी कम होगी ही नहीं, चाहे आपके सामने 0 डिग्री भी क्यों नहीं हो या फिर 5 डिग्री भी क्यों नहीं हो, उसका इंजन इतना गर्म हो जाता है कि 20 डिग्री कम से कम टेम्परेचर उसमें रहता ही है। इसलिए आप उन सब बाइकों में 20W 50 डलवा, और उससे भी ऊपर सीसी के बाइक है आपके पास, फिर तो कंपनी रिकमेंडेशन जिंदाबाद, वही करना पड़ेगा ना दोस्तों आप लोगों को। फिर तो उसमें अपना दिमाग नहीं लगा सकते क्योंकि वो ज़्यादा हैवी बाइक से। तो यही सब कुछ चीज़ें थी दोस्तों जो कि आप लोगों को मुझे समझाना था। उम्मीद करता हूँ ये जो पार्ट 2 सीरीज़ है, विच इज़ द बेस्ट इंजन ऑयल फॉर योर बाइक स्कूटर का, ये आप लोगों को समझ में आया होगा। ठीक है, तो वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को। अगर दूसरे को भी बताना चाहते हैं कि हाँ ये वीडियो देखो, समझ में आ जाएगा इंजन ऑयल का ज्ञान, तो शेयर कीजिए। और साथ ही साथ इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जाके चेक कीजिए भाइयों, अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आता रहता हूँ। और अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलता हूँ दोस्तों, मिलेंगे आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।